आपका रोहित महाजन टेक्निकल ऑटो पार्ट्स एंड सर्विस में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे कि हीरो होंडा गाड़ी का क्लच प्लेट कैसे सेटिंग किया जाता है। आप देख सकते हैं क्लच प्लेट स्टील प्लेट लगाया जा रहा है। आप देख सकते हैं जिस तरह से लगा रहे हैं उसी तरह से बिल्कुल लगाएं। पहले यहाँ देख ले, वाशर पहले डाल दें। वाशर नहीं डालिएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। उसके बाद आप क्लच प्लेट सेटिंग करें और घुमा घुमा के सेटिंग करना है। एक घाट इसमें लगा दें, देखिए बिल्कुल इस तरह से। वाशर नट लगा लेना, टाइट कर लेना, उसका देखो घुमा के दिखाना, इसे फ्री चलना चाहिए। उतना दिमाग है राजा, इतना दिमाग है भाई। आपको ठीक ठाक चालू कर लगा, उसको पहले घुमा के देखा, फिर घूम रहा। रुक रुक आप देख सकते हैं इसे 19 नंबर गोटी हैंडल की मदद से टाइट कर लेना है। देख सकते हैं इसे फ्री घूमना चाहिए। अब इसमें स्प्रिंग और इसका 4 का स्प्रिंग लगाना है चारों। चार को 10 mm का इसका बोल्ट रहेगा। देखिए बिल्कुल एकदम बराबर बराबर टाइट करना है, नहीं तो फिर लास्ट में टूट जाएगा, टूटने का डर रहेगा। यहाँ आप देख सकते हैं बेरिंग लगाना है। देख सकते हैं एक वाशर और नट रहेगा, वाशर नट लगाना है।
अब देख सकते हैं इस तरह का सोल्यूशन लगाना है। अब देख सकते हैं यहाँ क्लच पैकिंग लग चुका है। आप देख सकते हैं क्लच कवर लगने जा रहा है। बिल्कुल ठीक तरह से बराबर बैठाना है। देख सकते हैं पूरा बैठ चुका है क्लच कवर। अब इसमें 8 mm का बोल्ट होता है। 8 mm का सब बोल्ट लगाना है। उससे पहले यहाँ क्लच का ही रहता है, उसे भी लगाना है। अबे सब हल्का हल्का टाइट का एक बाकी चाप दे रहे थे। देख सकते हैं यहाँ किक लग चुका है। अंकल देख सकते हैं क्लच प्लेट पूरा फिटिंग हो चुका है। और हमारे वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन को प्रेस करें। और ऐसे ही रोमांचक वीडियो देखने के लिए अपने रोहित भाईजान को याद करें।